हमारे साथ आज बिपिन पटेल है। एज कैसे आपकी? 67। नॉर्मली मैं वीडियो तुरंत नहीं लेता हूँ, काफी टाइम के बाद भी लेता हूँ। आज बिपिन भाई को 2 साल हो गए यहाँ आए, 2 साल हो गए। बिपिन भाई, मेन आपको तकलीफ क्या थी? सूखी खांसी, उधरस जे कहिए छे। 20 साल से सूखी खांसी थी और वो इतनी भयानक थी कि उसने कम से कम 16 साल तक कोई भी पल्मोलॉजिस्ट को बाकी नहीं रखा है। वेल नोन, बम्बई भी जाके आए, भाई साहब अमेरिका में थे तो वहां भी उसने दवाई करवाई। वहां तो आपने जैसे बताया जॉर्जिया में था ना, उसका जो पगार आता था सैलरी, उससे ज्यादा तो उसको खर्चा होता था। मैं अमेरिका रहा हूं, मुझे मालूम है क्या खर्चा होता है, फिर भी कोई फायदा नहीं था। भाई साहब पूरी रात बैठे बैठे खांसी खाते थे, सो तो पाते नहीं थे, सो पाते थे। उसको इतनी खराब खांसी थी कि उसको सुसाइड के थॉट आते थे। बरोबर ना, आपने बताया था वो टाइम मुझे। सुसाइडल थॉट जो इसको होता है उसको मालूम है। दूसरा प्रॉब्लम था उसको नी पेन, और वेट तो ज्यादा नहीं था, पहले 65 था, 58 केजी वेट हो गया। और ये भाई बोल ही नहीं सकते थे। अभी तो आवाज काफी, अबे तो काफी अच्छा है। पहले तो मुझे मालूम है उसको लिख के देना पड़ता था। आवाज क्वालिटी उसकी लगभग 60% जैसी क्लियर हो गई है। और अपने सिस्टम 2023 में 15 मार्च को वो भाई आए थे, आज 2024 यानी 1.5 साल हो गए। और 1 अप्रैल को उसकी खांसी बंद हो गई थी। बरोबर, 15 दिन में ही उसकी सूखी खांसी चली गई थी जो 20 साल से थी। और बाद में आज तक ऑलमोस्ट 1.5 साल हुआ कोई दवा नहीं है, कोई टैबलेट नहीं है। वेट अभी भी 58 केजी मेंटेन करते हैं और बाकी ये नी पेन भी चला गया। और दूसरी तो कोई तकलीफ है नहीं भाई को। हमारे में बिपिन भाई कोई पैसा लिया जाता है? न्यू डाइट सिस्टम में हम कोई पैसा नहीं लेते हैं। कंसल्टिंग फ्री होता है, सेमिनार फ्री होता है, हमारा फॉलोअप भी फ्री होता है। 9879926220 पे व्हाट्सएप पे मैसेज करना, बाकी का मैं संभालूंगा। थैंक यू वेरी मच। आपको और कुछ बताना है?